जहाँ पे हमारे पास एक मुल्तानी कुका का एक प्रोडक्ट है, उस पे लिखा गया है कफ सिरप। मुल्तानी कुका इसका नाम है। यहाँ पे थोड़ी डिटेल्स दी गई हैं, पर हमको पढ़ नहीं जा रहा क्योंकि अभी अंधेरा है, तो यहाँ पे ऐसा पढ़ा नहीं जा रहा है। लिखा क्विक कफ रिलीफ, नो ड्राउनस, सूटेबल फॉर ऑल टाइप्स ऑफ कफ। 100 ml की ये बोतल है, नेचुरल एंड सेफ है। 76 रुपीज़ की है ये। यहाँ पे लिखिए तुलसी है, इसमें वासा कुलजेन 100 ml की बोतल है। मैंने आपको पहले ही बताया था, ये 76 रुपये की आती है। आप किसी भी केमिस्ट से ले सकते हैं, ऐसे जनरल स्टोर से भी मिल सकती है इसके। ये बहुत फेमस हो गई आजकल की दवाई ये, क्योंकि ये मिनटों में ऐसा दिखा देती है। मेरे को जुकाम था तो मैंने ये इसको यूज़ किया और मेरा अभी जुकाम नहीं है। हम आपके सामने इसको खोल के दिखाएंगे और दिखाएंगे कि कैसी दिखती है अंदर से। हम तो राह प्यार की। आपको मैं यही सोचना चाहता हूँ कि जुकाम लगने से पहले ये दवाई ले आए, क्योंकि जुकाम आगे जाके बढ़ जाता है। और हमने यहाँ पे इसकी अनबॉक्सिंग कर दिया, हमने खोल के भी देख लिया था, इसलिए यहाँ पे वो चीज़ नहीं है। लेकिन अगर इसकी शेयर अगर ब्रोकन हो तो आप ये इसको नहीं खरीदिएगा। वो बाहर वो डिटेल्स दी, वही अंदर भी डिटेल्स दी गई हैं। इसका नीचे रखने वाला स्टैंड वो आपको ऐसे रख सकते हैं। जैसे ऊपर है गोल्डन कलर की, ऐसी कलर की ये बोतल है। हमने यहाँ पे ऊपर लिखा कुछ और था, यहाँ पे लिखा तुलसी कफ रेमेडी। इसलिए पहले वीडियो एंड करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मैं आपको बहुत आभारी रहूँगा।